गाइस देखो मेरा फाइनली सेटअप। रैम देखो, रैम DDR5, क्या बवाल मदरबोर्ड है ये देखो। बम्बर वाईफाई। चलो सेटअप दिखाएंगे थोड़ी देर बाद, कंप्लीट होने दीजिए इसको। अभी तो अनबॉक्सिंग करेंगे सोच रहे हैं। और कुछ खरीदना बाकी है, कैबिनेट अभी लगाएंगे, उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं। चलो ये देखो फाइनली मेरा पीसी सेटअप हो रहा है। ये देखो मिस्त्री को बुलाया तो मिस्त्री फ़ोन में बहुत बिजी है। फाइनली देखो मेरा ये ओल्ड मदरबोर्ड था, ये न्यू है और ये नया। देखो क्या बवाल लग रहा है। बोर्ड कैसा लग रहा है गाइस? अरे बल्लुंडा बताओ ना कैसा लग रहा है, कैसा? देखो बोर्ड देखो, बम्बर है। ये क्या देखो, रुको रुको इसको दिखाता है, इसका क्या है। ये है माल, इसको नहीं कर रहा है, डब्बा इधर है, रुको दिखाता है थोड़ी देर बाद आप लोग को। एकम करे ना, एकम करे घुरा घुरा ना ना मैं नीचे नहीं फोकस में। गाइस ये बैठेगा यहाँ पे, बैठा। गाइस देखो ऐसे बैठता है। क्या बवाल लग रहा है। गाइस देखो क्या बवाल लुक लग रहा है, किंतु तो चला के फिलहाल नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड का नट नहीं मिल रहा है और SMP का थोड़ा प्रॉब्लम दे रहा है। SMP मेरे को लग रहा है नया ही परचेज करना पड़ेगा। चलो आज के लिए इतना ही है। नेक्स्ट फाइनली SMP रिपेयर हो गया, तो फिलहाल रिपेयर होने के बाद अभी कनेक्शन कर रहे हैं। देखो चलने लगा फिर से, क्या मस्त लग रहा है।